एक हरे भरे गांव में बंदरू नाम का एक प्यारा बंदर रहता था। वो अपनी छोटी सी बंदर परिवार के साथ एक झोपड़ी में खुशी खुशी रहता था। बंदरू बहुत मेहनती था। रोज सुबह वो अपनी लाल रंग की साइकिल उठाता और साइकिल पर दूध के डिब्बे बांधकर गांव-गांव दूध बेचने निकल पड़ता। रास्ते में वो बच्चों को देखकर मजेदार चेहरे बनाता, कभी सीटी बजाता तो कभी उछल कूद करता। बच्चे ताली बजाकर हंसते और कहते, बंदरू आया, बंदरू आया। गांव की दादी हंसते हुए उससे दूध लेती और चाचा लोग उससे मजाक करते। बंदरू सबसे हंस हंसकर बात करता। शाम को जब वो घर लौटता तो अपनी परिवार के लिए फल और मिठाई लाता। सब मिलकर खाते, गाते और नाचते। बंदरू की मेहनत और मस्ती से पूरा गांव हमेशा खुश रहता था।